यू और टी से आपको एक डॉग बनाना है। देखते हैं कौन बच्चा सबसे अच्छा और जल्दी बनाता है। स्टार्ट। आरव का हो गया है, शेफ का भी बन गया है। किसका डॉग ज्यादा अच्छा लग रहा है? आरव ने जल्दी बनाया है और अच्छा बनाया है। आरव के लिए क्लैपिंग।